नंबर 4। कैसोवरी दोस्तों, कैसोवरी को दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी माना जाता है। ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के घने वर्षावनों में पाया जाने वाला यह पक्षी दिखने में तो खूबसूरत है, लेकिन गुस्से में आकर बेहद जानलेवा हो सकता है। कैसोवरी के पैर इतने मजबूत होते हैं कि एक ही किक से यह इंसान या किसी बड़े जानवर को गंभीर चोट पहुंचा सकता है। इसके पंजे खंजर की तरह तेज और लंबे होते हैं। खास बात यह है कि कैसोवरी उड़ नहीं सकता, लेकिन तेज दौड़ सकता है और बड़ी बड़ी छलांगे लगा सकता है। इसके सिर पर बना विशेष हेलमेट कास्क इसे घने जंगलों में आसानी से दौड़ने में मदद करता है।